इस दादी के पास एक तोती होती है। दादी और तोती कई सालों से खुशी खुशी साथ रहते थे। कुछ दिनों बाद तोती माँ बनने वाली होती है, इसलिए तोती अंडे देने के लिए जगह ढूंढने लगती है, लेकिन तोती को कहीं भी जगह नहीं मिलती। बेचारी तोती उदास होकर रेगिस्तान में घोंसला बनाती है, फिर उसी घोंसले में अंडे देती है, जिनसे कुछ ही दिनों में चूजे बाहर आ जाते हैं और चूजे अपनी माँ से पानी मांगने लगते हैं। लेकिन तोती के पास पानी नहीं होता, इसलिए तोती चूजों के लिए पानी लेने जाती है। अभी अचानक एक खतरनाक बाज तोती पर हमला कर देता है। उधर चूजे प्यास की वजह से अपनी माँ को ढूंढने लगते हैं। फिर चूजों को अपनी मरी हुई माँ मिल जाती है और चूजे अपनी माँ को देखकर फूट फूट कर रोने लगते हैं। लेकिन अभी तक किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है।